marshmallow center. व्यूअर्स, आज आपके लिए मैं जो लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत वीडियो है। ये इतनी ज़्यादा खूबसूरत है कि आप देखते ही रह जाएंगे, क्योंकि ये है खाने की वीडियो। और आज हम देखेंगे पिज़्ज़ा बनाने का तरीका, और वो भी चॉकलेट और बर्गर पिज़्ज़ा, जो कि फ्राई वाला पिज़्ज़ा होगा। बहुत ही ज़्यादा मज़े का होगा ये। कंप्लीट देखिए और जाते हुए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं आपके लिए इस चैनल में बहुत से नए नए वीडियोस लेकर आती हूँ, जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आए और आप भी घर बैठे कुकिंग सीख सकें। अगली वीडियो मिलते हैं। खुदा हाफिज़।